अब ये बूढ़ा शेर कहता है कि शायद तुम भूल गए हो कि तुम्हारी वजह से तुम्हारे पिता मारे गए थे और तुम इस बात को कबूल करो। तभी सिम्बा इस बात को कबूल करता है और ये बूढ़ा शेर सिम्बा को चिल्लाकर बोलता है कि ये हत्यारा है अपने बाप का और एक हत्यारा राजा कैसे बन सकता है। लेकिन सिम्बा कहता है कि नहीं, मैंने उनकी हत्या नहीं की है। लेकिन ये बूढ़ा शेर अपनी बात रखने के लिए चिल्लाकर सिम्बा की बातों को दबा रहा था और सिम्बा पीछे हट रहा था। ये बूढ़ा शेर चिल्लाकर बोलता है कि तुम बुजदिल हो, राजा नहीं बन सकते। तभी ये सिम्बा कहता है कि मैं राजा नहीं बनूंगा और बूढ़ा शेर कहता है कि झुकाओ अपने सर को। तभी सिम्बा का पैर फिसल जाता है और वो सिम्बा पहाड़ पर लटक जाता है। सिम्बा की माँ उसे पुकारती है, तभी वहाँ पर बिजली गिरती है जिससे वहाँ पर आग लग जाती है और ये बूढ़ा शेर कहता है कि ये नजारा मैंने पहले कभी देखा है, तेरे बाप ने मरने से पहले ऐसे ही मेरी आंखों में देखा था। और तभी ये सिम्बा के पैरों को अपने पैरों से दबा लेता है और कहता है कि भतीजे एक राज की बात बताता हूं, तेरे बाप को मैंने ही मारा था। सिम्बा वो दुख भरे पल को याद करता है जो बेहद ही दर्द भरा था और तभी सिम्बा गुस्से से उसके बालों को पकड़ लेता है और ऊपर आ जाता है और चिल्लाकर कहता है कि मेरे पिता को इसने ही मारा था।